हेलो गाइस, राधे राधे। देखिए आज हमारे यहाँ का मौसम कितना सुंदर और सुहाना लग रहा है। और इस तरह के मौसम में देखिए पकौड़ी खाने का मन करता है। आज मैं जा रही हूँ, आज के मौसम इतना मुझे अच्छा लग रहा है कि मैं जा रही हूँ पकौड़ी बनाऊँगी कटहल की। अभी सब लोग खाएँगे। आज का मौसम इतना अच्छा है, आप लोग भी ऐसे मौसम का मज़ा ले सकते हो। आप भी मज़ा लीजिए, हम मज़ा ले रहे हैं मौसम का। कितना सुहावना मौसम, कितना प्यारा मौसम है। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। राधे राधे। Misalnya